Hello dear students, welcome back to our channel. So before starting with our today's topic, let me remind you once again that if you haven't subscribed to our channel yet, then please click on the subscribe button. Thank you. Let's start with our today's session. So our today's topic is embryonic development. In our last lecture, we tried to understand that how does fertilization takes place, that is fusion of male and female gamete, which leads for the formation of diploid zygote. और मैंने आपको last time भी बताया था that zygote develops to form embryo. तो अब zygote जो single cell है, ये single cell कैसे multicellular embryo बनेगा, वो हम आज के session में पढ़ेंगे, ठीक है? Let's try to understand. Embryonic development is nothing but the zygote which was formed as a result of fertilization or syngamy is activated to divide. Okay, so now the zygote which was formed after the fertilization of gametes, it is now ready to divide itself and to become embryo. Okay, so the first step of embryonic development is known as cleavage. Okay, all right. So let us try to understand what is cleavage. Cleavage basically means what? आपने 11th standard के lecture में पढ़ा होगा कि cleavage means breaking of two cells or division of two cells. Okay. So similar meaning is explained over here as well. It is the process of early mitotic division. Okay, क्या बोला गया है यहाँ पर? Mitosis होने से पहले जब cell divide होना start हो जाता है तो उसको हम cleavage बोलते हैं. It is the process of early mitotic division of the zygote into a hollow multicellular blastula. यहाँ पर मैं क्या बोल रही हूँ? Just have a look, आपको समझ में आ जाएगा. I am talking about these cells. आपका zygote single cell है. Single cell से वो double cell बनेगा. किसकी वजह से? Proximal centriole. जो sperm का proximal centriole आया था, वो spindle fiber बनाएगा और वो cell को divide करेगा. So आपका जो single cell zygote था, वो two cell बना, four cell stage पे आया, फिर eight cell stage में आया, फिर वो multiple cells उसके अंदर बने और finally आपको एक ऐसा structure मिला, which is known as blastula. Okay, blastula is nothing but it is a cell which has cavity in it and embryo shifted towards one end. All right. So cleavage means what? Cleavage is the process of division of zygote into a hollow multicellular blastula. It does not involve the growth of the daughter cell. मतलब ऐसा नहीं होने वाला है कि ये पूरा cell divide होके आपको समझो ये एक zygote है. तो हमने माइटोसिस क्या पढ़ा है कि जाइगोट मतलब कोई भी सेल एक सेल से दो डॉटर सेल मिलते हैं. तो ऐसा आपको यहाँ देखने को नहीं मिलेगा, वरना मालूम पड़ा कि फीमेल के वुम में बहुत सारे एम्ब्रियोज बन रहे हैं. ऐसा नहीं है. ओके, सो क्या बोला गया यहाँ पर कि एक जाइगोट जो है वो ऐसे डॉटर सेल्स नहीं बनाएगा. ये जो आपका जाइगोट है, ये जाइगोट अंदर ही अंदर डेवलप होगा और अंदर ही अंदर दो सेल बनाएगा. मतलब इस जो आउटर मेम्ब्रेन है जाइगोट की, वो कभी डिवाइड नहीं होगी. ओके, ऑल राइट. इट विल नॉट इन्वॉल्व, इट डज नॉट इन्वॉल्व द ग्रोथ ऑफ द डॉटर सेल्स. द सेल्स फॉर्म्ड बाय क्लीवेज आर कॉल्ड ब्लास्टोमियर्स. मतलब ये जो जाइगोट है आपका, ये जाइगोट के अंदर के सेल्स जो है, ये डिवाइडेड सेल्स को हम बोलते हैं ब्लास्टोमियर्स. क्या बोलते हैं? ब्लास्टोमियर्स. ऑल राइट. सी, इस पर्टिकुलर सेशन में आज जो हम लेक्चर पढ़ रहे हैं, इनमें टर्मिनोलॉजीज बहुत इंपॉर्टेंट है. मतलब छोटे छोटे वर्ड्स जो है, जो नए हैं, जो आप पहली बार सुन रहे हैं, वो बहुत अच्छी तरीके से आपको याद रखने हैं. ठीक है, ऑल राइट. सिंस देर इज नो ग्रोथ फेज बिटवीन द क्लीवेजेस, क्योंकि नए डॉटर सेल नहीं मिल रहे हैं आपको, कोई नया डॉटर सेल नहीं मिल रहा है, एक सेल के अंदर ही अंदर डिविजन हो रहा है. ठीक है, सो देर इज नो ग्रोथ फेज. The size of the blastomere will be reduced with every successive cleavage. जैसे कि अगर मैं एक example दूँ आपको, let us not make it complicated. ये आपका एक zygote था, पहले ये single cell था. इसमें first cleavage हुआ तो आपको दो blastomere मिले. ठीक है, imagine करो ये single zygote रहा होगा तो कितना बड़ा रहा होगा. इसमें cleavage हो गया इसीलिए ये छोटे छोटे दो blastomere मिले. अब इसमें वापस एक cleavage होगा क्योंकि continue division चालू है. So दो से चार बनेंगे और जब चार ब्लास्टोमियर बनेंगे तो क्या उनकी साइज सेम रहेगी? ऑब्वियसली नॉट. सो जैसे जैसे सेल्स डिवाइड होते जाएंगे, उनका नरिशमेंट डिवाइड होते जाएगा, उनका न्यूट्रिशन डिवाइड होते जाएगा, तो उनकी साइज भी डिवाइड होते जाएगी. तो जैसे जैसे आप देख रहे हो कि ब्लास्टोमियर्स का नंबर बढ़ रहा है, वैसे वैसे उनका साइज क्या होते जा रहा है? छोटा होते जा रहा है.
सो द साइज रिड्यूसेस विथ एवरी सक्सेसिव क्लीवेज, मतलब आफ्टर एवरी डिविजन यू सी देर इज ए रिडक्शन इन द साइज. एज द साइज रिड्यूसेस द मेटाबॉलिक रेट इंक्रीजेस. वेरी सिंपल, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल. साइज रिड्यूस हो रहा है मतलब वो फटाफट फटाफट जो भी न्यूट्रिशन है वो न्यूट्रिशन को डाइजेस्ट कर रहा है और डिवाइड हो रहा है. न्यूट्रिशन डाइजेस्ट हो रहा है और डिवाइड हो रहा है, क्योंकि जब तक साइज रिड्यूस नहीं होगा तब तक नया सेल नहीं बनेगा. ठीक है, एक बड़ा सेल है, इसको डिवाइड होना है दो सेल्स में, तो जितना जल्दी उसको न्यूट्रिशन मिलेगा वो सेल उतना जल्दी मेच्योर होगा और उतना जल्दी क्लीव होगा. सो द लेसर द साइज द मोर इज द मेटाबॉलिज्म रेट. ओके, सब्सिक्वेंट क्लीवेजेस आर दस फास्टर देन द अर्लियर वन. मतलब इनिशियल क्लीवेज जो हुआ होगा वो एकदम स्लो हुआ होगा, एक जायगोट से दो ब्लास्टोमियर्स एकदम धीरे धीरे मिले होंगे, लेकिन जैसे जैसे ये ब्लास्टोमियर का नंबर बढ़ते जाता है वैसे वैसे उनका स्पीड बढ़ते जाता है. सो जो स्टार्टिंग का ब्लास्टोमियर फॉर्मेशन होगा जितना टाइम उसको लगा होगा उतना टाइम लेटर वाले ब्लास्टोमियर्स को नहीं लगा होगा. मतलब इनको डिवाइड होने में टाइम नहीं लगेगा, छोटे छोटे सेल्स को डिवाइड होने में टाइम नहीं लगेगा जितना टाइम बड़े सेल्स को डिवाइड होने में लगेगा. सो बेसिकली क्या बोला जा रहा है कि जो लेटर डिविजन्स है, जो डिविजन्स आगे हो रहे हैं, दे टेक लेस टाइम देन द अर्लियर क्लीवेजेस. ओके, दिस रिक्वायर्स रैपिड रेप्लीकेशन ऑफ DNA एंड हाई कंजम्पशन ऑफ ऑक्सीजन. और ऐसा ना हो जाए कि जल्दी जल्दी डिवाइड करने के चक्कर में DNA प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूट ना हो, क्योंकि सब कुछ एक ही वॉल के अंदर रहने वाला है, तो हर एक ब्लास्टोमियर में इक्वल न्यूट्रिशन और इक्वल इन्फॉर्मेशन जानी चाहिए. इसीलिए इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि DNA रेप्लीकेशन फास्ट हो जाए एंड कंजम्पशन ऑफ ऑक्सीजन फॉर द मेंटेनेंस ऑफ द सेल. ऑलराइट, सो दैट दे डोंट गेट dehydrated. Now comes the process of cleavage. कि ये cleavage होता कैसे है, हमने पढ़ा what is cleavage. Cleavage is division of cell. How it takes place, let us have a look at it. Okay, in human cleavage is holoblastic. That is, what do we mean by holoblastic? The whole zygote gets divided. Okay, मतलब ये आपका outer membrane of the zygote. Let me just erase this first. ओके, दिस इज योर जायगोट एंड दिस जायगोट विल डिवाइड कंप्लीटली. ठीक है, ये पूरा जायगोट कंप्लीटली डिवाइड हुआ, आधा अधूरा डिवीजन नहीं हुआ है. सो दिस कंप्लीट डिवीजन ऑफ जायगोट इंडिकेट्स दैट द प्रोसेस इज होलोब्लास्टिक इन नेचर. ओके, द क्लीवेज प्लेन्स मे बी लॉन्जिट्यूडनल. मतलब हो सकता है कि आपका जायगोट लॉन्जिट्यूडनली डिवाइड हो या लैटिट्यूडनली डिवाइड हो, इट कैन बी इन एनी मैनर. ओके, लॉन्जिट्यूडनल को ही दूसरा नाम क्या दिया गया है, मेरिडियोनल. ठीक है, और इट कैन बी इक्विटोरियल. इक्विटोरियल को ही हम बोलते हैं हॉरिजॉन्टल. मतलब ऐसा भी हो सकता है या हो सकता है कि आपको ऐसा भी कुछ देखने को मिले, ऐसे डिविजन ऑफ जायगोट. सो direction is not that important. Okay, what is important is this line. It is radial and indeterminate. क्या बोला जा रहा है हमको कि division कौन से भी direction में हो, longitudinal हो या equatorial हो, what is important is that the blastomeres that are formed they are always radial in nature. Square या triangle क्लीवेजेस नहीं मिलेंगे आपको, आपको रेडियल ब्लास्टोमियर्स मिलेंगे एंड दे आर इनडिटर्मिनेट. इनडिटर्मिनेट मतलब क्या बोला गया है कि आगे जाके वो ब्लास्टोमियर कौन से टिश्यू का पार्ट बनेगा, दैट इज नॉट डिटरमाइंड. ओके, इट इज इनडिटर्मिनेट, इट इज अनडिसाइडेड. दैट इज द फेट ऑफ ईच ब्लास्टोमियर इज नॉट प्री डिटरमाइंड. हो सकता है कि कोई ब्लास्टोमियर एंडोडर्म का पार्ट बने, कोई ब्लास्टोमियर मीसोडर्म का पार्ट बने. आई होप यू आर गेटिंग व्हाट आई एम टॉकिंग अबाउट, द लेयर्स ऑफ द एम्ब्रियो. ओके, all right. Okay, now this is my favorite question. No, not favorite, the next one is my favorite. Let's see what is this. What is a meroblastic cleavage, in which organisms it is observed? Meroblastic cleavage means holoblastic mein humne kya bola ki pura zygote divide ho raha hai. Meroblastic cleavage mein kya hota hai ki sirf कुछ पार्ट जायगोट का थोड़ा सा पार्ट डिवाइड होता है और बाकी पार्ट अनडिवाइडेड रह जाता है. मतलब आप बोल सकते हो अनइक्वल डिवीजन, और पार्शियल डिवीजन ऑफ जायगोट इज नोन एज मीरोब्लास्टिक क्लीवेज. ओके, व्हाट इज मीरोब्लास्टिक क्लीवेज? पार्शियल क्लीवेज और इनकम्प्लीट क्लीवेज. और ये कौन से ऑर्गेनिजम्स में देखा जाता है? इट इज मोस्टली सीन इन मॉल्यूस्क्स लाइक ऑक्टोपस, और इफ आई कैन रिमेम्बर अनदर एग्जाम्पल स्क्विड. These are marine animals.
the aquatic animals. So you can see meroplastic cleavage taking place in these species. Okay, all right, so let's move ahead. Let me clear the board. Okay, the first cleavage in the zygote is meridional, matlab longitudinal. पहला क्लीवेज जो होगा वो पहला क्लीवेज कैसा होगा, लॉन्जिट्यूडिनल होगा. मतलब इफ सपोज दिस इज योर जायगोट, सो फर्स्ट डिवीजन विल बी हॉरिजॉन्टल. मतलब आपको ब्लास्टोमियर कुछ ऐसे देखने को मिलेंगे, स्ट्रेट स्टैंडिंग वर्टिकल ब्लास्टोमियर्स. सो द फर्स्ट क्लीवेज इन द जायगोट इज मेरिडियोनल एंड अकर्स एट अबाउट 30 आवर्स आफ्टर फर्टिलाइजेशन. मतलब मेल फीमेल गैमेट का जब फर्टिलाइजेशन हो गया है और जायगोट बन गया है, तो जायगोट बनने के 30 आवर्स के बाद फर्टिलाइजेशन होगा. ऑल राइट, आई मीन क्लीवेज होगा, फर्टिलाइजेशन नहीं, क्लीवेज होगा, फर्स्ट क्लीवेज. इट डिवाइड्स लॉन्जिट्यूडनली इंटू टू ब्लास्टोमियर. एक जायगोट से आपको दो ब्लास्टोमियर मिले, वन स्लाइटली लार्जर देन दी अदर. इनमें से एक ब्लास्टोमियर का साइज थोड़ा सा बड़ा होगा, एकदम ज़्यादा फर्क नहीं, बट लिटिल डिफरेंस विल बी देयर इन द साइज. वन विल बी स्लाइटली लार्जर देन दी अदर. द सेकेंड क्लीवेज इज ऑल्सो लॉन्जिट्यूडिनल. अब इसके बाद जो क्लीवेज होगा, सपोज दिस इज द सेकेंड फेज, अब इसके बाद जो क्लीवेज होगा वो भी लॉन्जिट्यूडिनल होगा, लेकिन इट विल बी बट इट विल बी एट द राइट एंगल. मतलब अगर ये फर्स्ट क्लीवेज था तो अब सेकेंड क्लीवेज आपको उसके राइट एंगल में देखने को मिलेगा. मतलब इन सेल्स से जो और दो सेल्स बनेंगे वो उनके एग्जैक्टली परपेंडिकुलर होंगे. पहला डिवीजन ऐसा हुआ है तो दूसरा डिवीजन ऐसा होगा. तो एक दो यहाँ पर दो सेल्स थे और यहाँ पर ऐसे दो सेल्स बने. ओके, सो द सेकेंड क्लीवेज इज ऑल्सो लॉन्जिट्यूडिनल बट एट द राइट एंगल टू द फर्स्ट वन. And it also occurs after 30 hours of the first cleavage. मतलब fertilization हुआ, male और female gamete they fused together to form zygote. Zygote बना, उसके 30 hours के बाद first cleavage हुआ. मतलब एक zygote cell से दो blastomere. अब ये first cleavage जो हो चुका है, इसमें second cleavage कब होगा? Again after 30 hours. तो दो से चार blastomere बनेंगे. अब चार ब्लास्टोमियर से आठ ब्लास्टोमियर बनेंगे, दैट इज द थर्ड स्टेज ऑफ क्लीवेज. द थर्ड क्लीवेज इज हॉरिजॉन्टल. फर्स्ट स्टेज वॉज लॉन्जिट्यूडिनल, सेकेंड स्टेज वॉज ऑल्सो लॉन्जिट्यूडिनल बट इन 90 डिग्रीज डायरेक्शन. नाउ द थर्ड स्टेज इज हॉरिजॉन्टल और इक्विटोरियल. आफ्टर द थर्ड क्लीवेज द एम्ब्रियो इज इन इट्स सेल स्टेज. क्या बात कर रहे हैं, एक बार डायग्राम देख लेते हैं तो आपको समझ में आएगा. पिक्चराइजेशन इज ऑलवेज हेल्पफुल. This is the first stage, जहाँ पर आपका zygote दो blastomeres बनाता है. This is the second stage, which contains four blastomeres. This is the third stage, it contains eight cell. And this will further divide to give us morula, okay? Which is nothing but a mass of blastomeres. मतलब 8 से 16, फिर 16 से 32, ऐसे कंटिन्यूस नंबर बढ़ते जाएगा, मल्टीप्लीकेशन होते जाएगा. सो अ मास ऑफ सेल्स, मोर देन 8 सेल्स, इज नोन एज वॉट? इट इज नोन एज मोरियूला. देखो यहां पर आपको बताया भी गया है, सॉरी लेट्स हैव अ लुक, कि जायगोट बना, जायगोट बनने के 30 आवर्स के बाद जो क्लीवेज हुआ तो आपको फर्स्ट स्टेज मिला ऑफ टू ब्लास्टोमियर. ओके, एंड आफ्टर 30 आवर्स अगेन यू गॉट द सेकेंड स्टेज, देन आफ्टर पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम यू गॉट द थर्ड स्टेज. सो मैंने सिर्फ वो टाइम बताने के लिए आपको दिखाया था. लेट्स मूव अहेड. सो वी डिस्कस दैट द फर्स्ट क्लीवेज कंटेन टू ब्लास्टोमियर, द सेकेंड क्लीवेज कंटेन फोर ब्लास्टोमियर, एंड द थर्ड क्लीवेज जो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में हुआ है, इक्विटोरियल डायरेक्शन में, इट कंटेन्स एट सेल स्टेज. As the cleavage is going on, cleavage continue होते जाता है, होते जाता है, होते जाता है, the young embryo is gradually being pushed towards the uterus. क्या बोला गया है यहाँ पर, कि ये जो young embryo बन रहा है ये कहाँ पर push किया जाएगा? Uterus की तरफ push किया जाएगा. मतलब समझो अगर ये आपका reproductive system है, suppose this is the uterus, vagina, fallopian tube, ovary, ठीक है, यहाँ पर एम्प्यूला में फर्टिलाइजेशन हुआ, फिर ये आपका जायगोट अब क्लीवेज दिखा रहा है. मतलब
ये 2 cell stage में आया, 4 cell stage में आया, फिर 8 cell stage में आया, जैसे जैसे इसका डिवीजन होते जाएगा ये शिफ्ट होते जाएगा एंड इट विल कम नियर द यूटरस. सो द zygote is pushed, और young embryo आप बोल सकते हो, the young embryo is pushed towards the uterus. By the end of the 4th day after fertilization, मतलब fertilization होके जब 4 दिन खत्म हो जाएंगे, तब आपको क्या देखने को मिलेगा, that by the end of the 4th day after fertilization, your embryo is a solid ball of 16 to 32 cells and externally looking like a mulberry, मतलब it will look like a blueberry. दिस स्टेज जब आपका सेल, आपका एम्ब्रियो काफ़ी सॉलिड हो गया है और उसमें बहुत सारे सेल्स हो गए हैं, दैट स्टेज इज नोन एज मोरियूला. इसका डेफिनेशन पूछा गया है कुछ ईयर के पेपर्स में, 12th बोर्ड के, एंड एंट्रेंस में भी द क्वेश्चंस आर आस्क्ड. सो द 16 to 32 cell stage ऑफ यंग एम्ब्रियो इज नोन एज मोरियूला. द मोरियूला शोज सेल्स ऑफ 2 types. Smaller, clearer cells towards the outer side and inner cell mass of larger cells. मोरियूला में 2 तरीके के cells देखने को मिलते हैं, smaller cells जो बाहर की तरफ हैं और larger cells जो अंदर की तरफ हैं. Cells are compactly arranged. The inner cells are compactly arranged. See, look, in the morula, the cells are very tightly arranged, very compactly bound with each other. The cells are compactly arranged. Till the formation of morula, the zona pellucida is retained around the embryo. And thus, there is no change in the overall size of the zygote to morula. Ye jo bahar ka aap layer dekh rahe hai na, ye outer layer. This is the zona pellucida layer. तो अंदर चाहे कितना भी सेल डिवीजन होता रहे, वो जायगोट जितना साइज में था उतना ही रहेगा. अंदर पहले सिर्फ 1 cell था, फिर 2 बना, फिर 4 cell बने, फिर 8 cell बने, मतलब ये आपका आउटर सेल का साइज है और ये अंदर जायगोट है. इसमें कितने भी सेल्स बढ़ते जाएं, पर ये बाहर से इंक्रीज नहीं होगा. सो मोरियूला के स्टेज तक, मतलब ये जो 16 to 32 stage होता है, यहाँ तक आपको सेल के एक्सटर्नल शेप में कोई चेंज नहीं दिखाई देगा. जो भी चेंजेस हो रहे हैं वो उसके इंटरनल साइज में हो रहे हैं. द मोरियूला रीचेज द इस्थमस. अब मोरियूला कहाँ पहुँच गया है? नाउ द मोरियूला हैज रीच्ड इस्थमस एंड इट गेन्स एंट्री इनटू द यूटरस बाय द एंड ऑफ day 4. मतलब आपका समझो, इमेजिन करो कि पहले ये यहाँ पर था, धीरे धीरे करके ये यहाँ पहुँचा, एंड दिस एंट्री पॉइंट इज नोन एज इस्थमस, जो यूटरस के अंदर हमारे एम्ब्रियो को पुश करेगा. सो इस्थमस के, जब आपका मोरियूला इस्थमस के पास पहुंच जाएगा, तो वो कहाँ एंटर करेगा? वो यूटरस में एंटर करेगा. सो बाय द एंड ऑफ द day 4 योर मोरियूला इज एंटर्ड इनटू द यूटरस. यूटरस के पास क्यों पहुंचना है? हमारा जो एम्ब्रियो है उसको यूटरस के पास क्यों जाना है? क्योंकि यूटरस के पास क्या है? एंडोमेट्रियम लेयर. और एंडोमेट्रियम लेयर क्या करती है? वो हमारे एम्ब्रियो को नरिशमेंट प्रोवाइड करती है. सो डोंट फॉरगेट कि आपका जो एम्ब्रियो का इम्प्लांटेशन है वो कहाँ पर होता है? वो यूटरस में होता है. ओके, नाउ कम्स द फर्स्ट फेज आफ्टर द क्लीवेज, दैट इज ब्लास्टुलेशन. और हम इतने टाइम से यही पढ़ रहे हैं कि ब्लास्टुलेशन इज नथिंग बट फॉर्मेशन ऑफ ब्लास्टुला. ब्लास्टुला इज अ सेल विच हैज आउटर कवरिंग ऑफ ब्लास्टोमियर्स एंड इनर एम्ब्रियो विच इज शिफ्टेड टुवर्ड्स अ पर्टिकुलर एंड. बीच में पूरी जगह खाली रहेगी, सिर्फ एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में आपका एम्ब्रियो शिफ्ट हो जाएगा. लेट्स सी, ब्लास्टुलेशन इज द प्रोसेस ऑफ फॉर्मेशन ऑफ द हॉलो. हॉलो मतलब खाली, कैविटी. हॉलो एंड मल्टी सेलुलर ब्लास्टोसिस्ट, मतलब दिस सेल, दिस इज योर ब्लास्टुला, दिस इज योर ब्लास्टुला. ओके, विच हैज़ अ कैविटी इन साइड इट एंड द एम्ब्रियो इज शिफ्टेड ऑन द अपर एंड. वो जो इनर मास सेल लेबल किया है ना, दैट. ओके, द एम्ब्रियो और यू कैन से द ब्लास्टोसिस्ट दैट एंटर्स इन टू द यूटरस, इट रिमेन्स फ्लोटिंग इन द यूटरीन कैविटी फॉर 2 to 4 days. मतलब आपका जो यहाँ मैं ड्रॉ करती हूँ, आपका जो यूटरस यहाँ पर आया है, यूटरस नहीं, आपका जो ब्लास्टुला यहाँ पर आया है वो यूटेरियन कैविटी में ही 2-4 दिन तक ऐसे फ्लोट होते रहता है, अपना नरिशमेंट लेते रहता है.
आफ्टर इट्स एंट्री दैट इज टिल द एंड ऑफ सेवेंथ डे आफ्टर फर्टिलाइजेशन, वो सात दिन तक, फर्टिलाइजेशन होने के सात दिन तक, चार दिन उसको मोरूला बनाने में लगा और फिर जब वो मोरूला बन गया तो वो यूटरस में एंटर करता है। जैसे वो यूटरस में एंटर करता है तो वो ब्लास्टोसिस्ट बनना स्टार्ट हो जाता है, मतलब उसका एम्ब्रियो एक एंड में शिफ्ट होने लग जाता है और उस पर्टिकुलर पीरियड में वो यूटरस में कहीं पर एक जगह पर चिपका नहीं है, वो पूरे यूटरिन कैविटी में यहाँ वहाँ घूम रहा है। ओके, इट इज़ फ्लोटिंग। The outer layer of cells seen is in morula now form the layer called trophoblast, जो मैंने अभी आपको दिखाया था। morula का जो outer layer है वो blastula का क्या बन जाता है, ये जो morula का outer layer है, यहाँ पर देखो morula is forming blastula, this is early blastula, जिसमें दोनों pellucida जो है वो धीरे धीरे करके degenerate हो रही है और ये blastomeres side side में arrange हो रहे हैं और finally जो complete blastula है उसमें जो ब्लास्टोमियर्स थे वो आउटर बाउंड्री बन गए हैं, विच आर नोन एज ट्रोफोब्लास्ट। ओके, एंड द इनर कैविटी इज नोन एज ब्लास्टोसिस्ट, और यू कैन से ब्लास्टोसिस्ट कैविटी, एंड दिस रेड पार्ट इज अवर एम्ब्रियो। ओके, ऑल राइट। सेल्स फ्रॉम द ट्रोफोब्लास्ट, मतलब आउटर लेयर, दे बिगिन टू एब्जॉर्ब द ग्लाइकोजन रिच यूटरीन मिल्क, मतलब ये जो आपका ब्लास्टुला है ये पूरे यूटरस में घूम रहा है, तो यूटरस में जो ग्लाइकोजन प्रोड्यूस हो रहा है, यूटरस की जो यूटरीन वॉल्स थी, एंडोमेट्रियम मायोमेट्रियम, वो कुछ प्रोडक्ट्स बनाते हैं, तो उनमें से जो ग्लाइकोजन बन रहा है उसको कौन एब्जॉर्ब कर रहा है, ब्लास्टुला की आउटर लेयर इज एब्जॉर्बिंग दैट ग्लाइकोजन। ओके, द ट्रोफोब्लास्ट इज एब्जॉर्बिंग द ग्लाइकोजन। द ब्लास्टोसिस्ट डबल्स इन साइज, ब्लास्टोसिस्ट का साइज अब डबल हो जाएगा क्योंकि उसने ग्लाइकोजन एब्जॉर्ब किया है। बलून में हवा ब्लो करते हैं तो उसकी साइज इंक्रीज होती है, वैसे ही ब्लास्टोसिस्ट जब ग्लाइकोजन एब्जॉर्ब करता है इट इंक्रीजेज इन साइज फ्रॉम 0.15 mm टू 0.30 mm। विथ मोर फ्लूइड एंटरिंग इन साइड द ब्लास्टोसिस्ट कैविटी इज फॉर्म्ड, जितना ज्यादा फ्लूइड अंदर जाएगा कैविटी उतनी बड़ी होती जाएगी और सेल्स उतना ही ज्यादा ऊपर ऊपर शिफ्ट होते जाएंगे, क्योंकि ज़्यादा फ्लूइड होने के वजह से सारे सेल्स एक दूसरे को पकड़ के रखेंगे और उनको जहाँ पर एक जगह पर जगह मिलेगी वो वहीं पर स्टिक हो जाएंगे। सो द विथ मोर फ्लूइड एंटरिंग इन साइड द ब्लास्टोसिस्ट कैविटी इज फॉर्म्ड, दीज आउटर सेल्स बिकम फ्लैट एंड आर कॉल्ड ट्रोफोब्लास्ट सेल्स, जैसे अभी हमने ऊपर डायग्राम में देखा, सिंस दे हेल्प ओनली इन एब्जॉर्बिंग न्यूट्रिशन। ये ट्रोफोब्लास्ट सेल्स का काम क्या था, ओनली अब्जॉर्प्शन ऑफ न्यूट्रिशन दैट इज ग्लाइकोजन फॉर द डेवलपिंग एम्ब्रियो। द इनर लार्ज सेल्स दे फॉर्म इनर सेल मास, वो जो रेड कलर के सेल हैं वो अंदर क्या बन जाएंगे, सेल मास बन जाएंगे, और यू कैन से एम्ब्रियो ब्लास्ट, मैंने आपको पहले ही बोला दैट इज अवर एम्ब्रियो। द एम्ब्रियो प्रॉपर डेवलप्स फ्रॉम द एम्ब्रियो ब्लास्ट, मतलब वो एम्ब्रियो का स्टार्टिंग स्टेज है, जो रेड कलर के सेल्स हैं, मतलब हम इन सेल्स की बात कर रहे हैं। जितना ज़्यादा आपका ट्रोफोब्लास्ट, ये जो आउटर लेयर है, ये ट्रोफोब्लास्ट जितना ज़्यादा, मतलब यहाँ पर आपका समझो ट्रोफोब्लास्ट ने ग्लाइकोजन एक्सेप्ट करना स्टार्ट किया है, जैसे जैसे ग्लाइकोजन एब्जॉर्ब हो रहा है सेल चपटे होते जा रहे हैं, फ्लैट होते जा रहे हैं और कैविटी अंदर की जो पहले छोटी थी अब वो बड़ी हो गई, कैविटी बड़ी हो गई तो ये सेल्स एक कॉर्नर में शिफ्ट हो गए एंड दीज आर योर एम्ब्रियो ब्लास्ट। इन्हीं एम्ब्रियो ब्लास्ट से आगे आपका बनेगा एम्ब्रियो। ओके, सो मतलब हमारा जो जायगोट था उस जायगोट से ही आउटर लेयर भी बना और एम्ब्रियो भी बना, ठीक है। दीज रिमेन अटैच्ड, ये जो एम्ब्रियो ब्लास्ट हैं ये किससे अटैच्ड रहते हैं, दीज रिमेन अटैच्ड टू द ट्रोफोब्लास्ट ऑन ओनली वन साइड। आपका जो ट्रोफो ये ब्लास्टुला बना है आपका इनर मास सिर्फ एक ही साइड में अटैच्ड रहता है, ठीक है। सो दीज रिमेन अटैच्ड टू द ट्रोफोब्लास्ट ओनली ऑन वन साइड। The trophoblast cells in contact with the embryonal knob are called cells of robber. मतलब क्या, ये लेबल करना बहुत इंपॉर्टेंट है, सो जस्ट हैव अ प्रॉपर लुक एट द डायग्राम। वॉट इज सेल्स ऑफ रॉबर, दिस पार्ट, दिस पार्ट, मतलब आपके एम्ब्रियोब्लास्ट ट्रोफोब्लास्ट से जहां पर अटैच हैं उन ट्रोफोब्लास्ट को हम बोलेंगे सेल्स ऑफ रॉबर। ओके, क्या बोला गया है यहाँ पर, द एम्ब्रियो ब्लास्ट विच आर इन कॉन्टैक्ट विद द सेल्स ऑफ ट्रोफोब्लास्ट, दैट नॉब और दैट पर्टिकुलर पार्ट इज नोन एज सेल्स ऑफ रॉबर। लेट्स मूव अहेड।
it is known as cells of Robur. At this stage, the blastocyst shows polarity. तो अब इस stage में क्या देखने को मिल रहा है? Polarity देखने को मिल रही है. Because embryo is shifted at a particular end. एक end पे embryo है, एक end पे नहीं है. Polarity. Okay? Two different poles are created. The side with inner cell mass is called embryonal end. जहाँ पर inner cell mass है, उस end को बोलेंगे embryonal end. And the side opposite to it is called ab-embryonal end. Ab means absence of embryo in that end. Matlab, this is ab-embryonal end and this is embryonal end. Okay? By the end of the 7th day, the blastocyst is fully formed. Aapka blastocyst completely form ho gaya hai. It is now ready for implantation and gastrulation. So now since your blastocyst is ready, तो अब तक वो जो यूटरस में यहाँ वहाँ भटक रहा था, अब वो एक प्रॉपर अपनी जगह बनाने के लिए रेडी है. ओके, सो नाउ इट इज रेडी फॉर द प्रॉपर इम्प्लांटेशन एंड गैस्ट्रुलेशन. व्हाट इज गैस्ट्रुलेशन? वी विल डिस्कस अबाउट इट. द फंक्शन ऑफ जोना पेल्यूसिडा इज टू प्रिवेंट द इम्प्लांटेशन ऑफ एम्ब्रियो एट एन एबनॉर्मल साइट. मतलब क्या बोला गया है कि जोना पेल्यूसिडा स्टार्टिंग में ही डीजनरेट क्यों नहीं हुआ, वो एकदम एंड स्टेज पे डीजनरेट क्यों होता है? ताकि वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी कर सके. और जोना पेल्यूसिडा की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है? ये इंश्योर करना कि जो आपका ब्लास्टुला बना है, जो ब्लास्टोसिस्ट बना है, वो प्रॉपर जगह पर ही इम्प्लांट हो, यूटरस में एंडोमेट्रियम लेयर के पास ही इम्प्लांट हो, कहीं और पे वो इम्प्लांट ना हो. The responsibility of the implantation is given to which membrane? The zona pellucida. Okay? Alright. It does not expose the sticky and phagocytic trophoblast cells till it reaches the implantation site. मतलब क्या बोला जा रहा है यहाँ पर? समझो कि this is your blastocyst. यहाँ पर जो बाहर zona pellucida था, ये zona pellucida की responsibility क्या है? कि आपका जो blastocyst है वो uterus में सही जगह पर ही implant होना चाहिए. अब वो कैसे पता चलेगा? आपका ब्लास्टोसिस्ट पहले तो यहाँ वहाँ भटक रहा है. मतलब समझो ये यूटरस है, यहाँ यूटरस में आपका ब्लास्टोसिस्ट भटक रहा है. क्यों भटक रहा है वो अब तक एक जगह चिपका क्यों नहीं है? क्योंकि जोना पेल्यूसिडा ने अपना स्टिकी सब्सटेंस अब तक रिलीज नहीं किया. जब जोना पेल्यूसिडा अपना स्टिकी सब्सटेंस रिलीज करेगा तो आपका जो भटकता हुआ ब्लास्टोसिस्ट है वो यूटेरिन के वॉल पे स्टिक हो जाएगा. लेकिन जोना पेल्यूसिडा तभी अपना स्टिकी सब्सटेंस रिलीज करेगा जब ब्लास्टोसिस्ट सही जगह पे पहुंच जाए. ठीक है? सो जब तक ब्लास्टोसिस्ट सही जगह पर नहीं पहुंच जाता तब तक जोना पेल्यूसिडा अपना स्टिकी और फैगोसाइटिक ट्रोफोब्लास्ट सेल्स इट डज नॉट एक्सपोज. मतलब जोना पेल्यूसिडा अपना वो पर्टिकुलर स्टिकी साइड एक्सपोज नहीं करता है, वो पर्टिकुलर सब्सटेंस सिक्रीट नहीं करता है जब तक वो प्रॉपर इम्प्लांटेशन साइट पर नहीं पहुंच जाता, दैट इज विद इन द यूटेरस. Hence, zona pellucida now ruptures. मतलब एक बार blastocyst पहुंच गया सही जगह पे तो zona pellucida का काम खत्म और अब zona pellucida rupture हो जाएगा, मतलब damage हो जाएगा. Alright? Okay. Now this is my favorite question and बाकी students भी बहुत interested होते हैं, हमेशा ये question पूछने के लिए ever excited. What do you mean by monozygotic, dizygotic and conjoined twins? पहली बात तो ट्विंस का कॉन्सेप्ट क्या है? ट्विंस मीन्स टू चिल्ड्रन. ठीक है? ओके, वेरी सिंपल. मोनोजाइगोटिक ट्विंस मतलब क्या होता है? मोनोजाइगोटिक ट्विंस मीन्स आइडेंटिकल ट्विंस. आइडेंटिकल ट्विन मतलब क्या? आइडेंटिकल ट्विंस मीन्स आपका जो सिंगल एम्ब्रियो है वो सिंगल एम्ब्रियो डिवाइड हो गया है. सिंगल एम्ब्रियो डिवाइड्स टू फॉर्म टू फीटस. सो एक ही एम्ब्रियो डिवाइड होके जब दो फीटस बनाता है, मतलब यहाँ पर स्पर्म भी एक ही था, ओवम भी एक ही थी. ठीक है? फ्यूजन हुआ, जायगोट भी एक ही बना और उस एक जायगोट से एम्ब्रियो भी एक बना, लेकिन आगे जाके डेवलपमेंट के टाइम पे एम्ब्रियो डिवाइड हो गया. तो इसका मतलब कि आपके जो ये ट्विन्स बनेंगे, ये जो दो फीटस बनेंगे, ये दिखने में भी सेम होंगे और इनका हो सकता है जेंडर भी सेम हो. ठीक है? सो दे आर नोन एज, हो सकता है नहीं 100% इनका जेंडर भी सेम होगा और इनका अपियरेंस भी सेम होगा. सो दे आर नोन एज मोनोजाइगोटिक. मतलब एक ही जाइगोट से दो ट्विन्स बने. मोनोजाइगोटिक मीन्स सिंगल जाइगोट गेव टू ट्विन्स, दैट इज मोनोजाइगोटिक ट्विन्स. डाइजाइगोटिक ट्विन्स में क्या होगा कि यहाँ पर दो जाइगोट बन रहे हैं. दो जाइगोट मीन्स कि जो आपका सेकेंडरी ऊसाइट था
इस सेकेंडरी ओसाइट में दो स्पर्म एंटर हुए. जब दो स्पर्म एंटर हुए, वन सेकेंड, दो स्पर्म एंटर हुए दो सेकेंडरी ओसाइट को फर्टिलाइज करने में, मतलब डायजाइगोटिक में क्या होता है, नेचुरल कंडीशन में एक ही सेकेंडरी ओसाइट रिलीज होती है, लेकिन डायजाइगोटिक ट्विंस में क्या हो जाता है कि एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें दो ओसाइट्स रिलीज होते हैं. दो ओसाइट्स रिलीज अभी कहीं भी हो सकते हैं, दोनों ओवरी से भी आ सकते हैं या एक ही ओवरी से दो ओसाइट्स आ सकते हैं. तो बेसिकली इसमें होता क्या है कि दो ओसाइट रिलीज हुई है, इन दो ओसाइट्स को दो अलग अलग स्पर्म ने फ्यूज किया है, तो दो अलग जायगोट बनेंगे और इनका एक दूसरे से कुछ लेना देना नहीं होगा. दे आर नोन एज नॉन आइडेंटिकल ट्विन्स. ये लड़का लड़की, मतलब भाई बहन भी हो सकते हैं, भाई भाई भी हो सकते हैं, बहन बहन भी हो सकते हैं. इनका फिजिकल अपीयरेंस सेम नहीं होगा, इट विल बी टोटल डिफरेंट. इनका डीएनए विल बी टोटल डिफरेंट, क्योंकि दो अलग स्पर्म ने दो अलग एग को फर्टिलाइज किया है. सो दैट इज डायजाइगोटिक ट्विन्स. एंड व्हाट इज कंजॉइंड ट्विन्स? दिस इज एन एबनॉर्मल कंडीशन जहां पर एक एम्ब्रियो था, ठीक है, वो एम्ब्रियो खुद को डिवाइड कर रहा था मोनोजाइगोटिक ट्विन बनाने के लिए, लेकिन उनका डिवीजन कंप्लीट नहीं हुआ और इसीलिए फीटस का कोई पर्टिकुलर फिजिकल पार्ट दूसरे फीटस से कनेक्टेड रह गया. मतलब समझो एक पर्टिकुलर ट्विन का कोई बॉडी पार्ट दूसरे पर्टिकुलर ट्विन से अटैच्ड है. मतलब इनकम्प्लीट डिवीजन ऑफ एम्ब्रियो के वजह से दो ट्विन्स एक दूसरे से फिजिकली जॉइंट हैं, दैट इज कॉन्जॉइंट ट्विन्स. ओके, so this is the concept about twins. let's move ahead. let's try to understand what is implantation. is implantation, implantation matlab kya hota hai ki aapka jo uterus aapka jo embryo hai, matlab jo blastocyst bana hai, wo uterus mein yahan wahan bhatak raha tha, ab usko ek jagah pe stick karna hai, theek hai. the blastocyst after its formation it gets implanted or embedded into the endometrium of the uterus. wo blastocyst kahan par jayega? endometrium layer ke paas. why? because endometrium provides nourishment to the blastocyst. this process usually begins on day 7 after fertilization. matlab 7th day tak to blastula bana, ab 7th day ke baad implantation process start hoga. And by the end of the 10th day, the embryo is completely inside the endometrium. मतलब fertilization होने के 4 दिन बाद morula बना, morula बनने के 3 दिन बाद तक आपका blastula बन रहा था, मतलब वो glycogen absorb कर रहा था, size बड़ी हो रही थी उसकी, तो इधर उधर वो भटक रहा था uterus में. अब 7th day से लेकर 10th day, 3 दिन का time लगता है उस भटकते हुए blastocyst को endometrium के layer के अंदर फिट करने में, ठीक है, उसको एम्बेड करने में. द एम्ब्रियो यूजुअली इम्प्लांट्स इन द रीजन ऑफ द फंडस ऑफ यूटरस. आपका एम्ब्रियो यूजुअली कहां पर इम्प्लांट होगा? सपोज दिस इज द यूटरस, ठीक है, दिस इज द फंडस. सो आपका जो एम्ब्रियो है वो एकदम एंडोमेट्रियम लेयर के अंदर फंडस वाले रीजन के पास इम्प्लांट होगा. All right. In this process, the embryo attaches itself by its embryonic pole close to the endometrium. मतलब उसका जो embryonic pole है, this part. अब मतलब वो shift हो गया है क्योंकि उसको shift नहीं हुआ. Actually वो ऐसा ही है जैसे था. यहाँ पर embryonal end था, तो वो embryonal end अब endometrium layer के अंदर एकदम fix हो चुका है, ठीक है. Close to the endometrium, the trophoblast cells of the animal pole have the power to stick to the uterine wall. ये जो blastocyst का बाहर का layer है, blastocyst का बाहर का जो layer है trophoblast, उस trophoblast के पास क्या power होती है कि वो uterine wall से चिपके रहे, एक मतलब यहाँ पर ऐसे attached रहे. Alright, rapid division of the trophoblast cells lying against the embryonal knob टेक्स प्लेस. मतलब क्या बोला जा रहा है यहाँ पर कि समझो ये आपका एम्ब्रियो है, एम्ब्रियो के अपोजिट एंड पे जो ट्रोफोब्लास्ट है वो ट्रोफोब्लास्ट अब कंटिन्यूस डिवीजन बताएगा. क्या दिखाएगा? वहाँ के ट्रोफोब्लास्ट सेल्स अब रैपिड डिवीजन दिखाएंगे. इट रिजल्ट्स इन द फॉर्मेशन ऑफ टू डिस्टिंक्ट लेयर्स, दैट इज सिंसिशियो ट्रोफोब्लास्ट एंड साइटोट्रोफोब्लास्ट. ओके, यहाँ पर आपका एम्ब्रियोनल एंड तो फंडस से अटैच हो गया है, एंडोमेट्रियम के अंदर जाके वो फंडस से अटैच हो गया है. उसका जो अपोजिट एंड है
ओके, वो अपोजिट एंड के ट्रोफोब्लास्ट सेल्स रैपिड मल्टीप्लिकेशन दिखा रहे हैं. रैपिड डिवीजन की वजह से दो लेयर बन रही है, एक है सिंसिशियल ट्रोफोब्लास्ट और एक है साइटोट्रोफोब्लास्ट. ठीक है, द आउटर लेयर, इसमें से जो बाहर की लेयर होगी सिंसिशियल ट्रोफोब्लास्ट इज सिंसिशियम, दैट इज अ लेयर ऑफ प्रोटोप्लाज्म विथ मेनी न्यूक्लियाई. मतलब ये जो आउटर लेयर बनी है, इस आउटर लेयर में बहुत सारा फ्लूइड भरा है, बहुत सारा प्रोटोप्लाज्म है और बहुत सारे न्यूक्लियाई हैं. ठीक है, इट गिव्स आउट प्रोसेसेस विच एक्सटेंसिवली इन्वेड द एंडोमेट्रियम. मतलब ये क्या करेगा, इसमें से कुछ ऐसे सेल्स एक्सटेंड होंगे और ये सेल्स एक्सटेंड होके कहाँ जाएंगे, ये सेल्स एक्सटेंड होके एंडोमेट्रियम के अंदर घुसेंगे, क्योंकि एंडोमेट्रियम के अंदर जितना ज़्यादा अंदर घुसेंगे उतना ज़्यादा ये एंडोमेट्रियम से नरिशमेंट ले पाएंगे. सो सिंसिशियो ट्रोफोब्लास्ट ऐसा सेल बनाता है जो, मतलब ऐसे सेल्स को एक्सटेंड करता है जो कि एंडोमेट्रियम के अंदर घुस सके और एंडोमेट्रियम से ज़्यादा नरिशमेंट वो एब्जॉर्ब कर सके. ओके, the lytic enzymes secreted by the trophoblast rupture the endometrial cells, thereby making a burrow into which the embryo begins to get implanted. मतलब क्या होगा, ये जो cells हैं ये endometrium layer के अंदर घुस रहे हैं, इन cells से एक particular chemical निकलता है, ये जो cells हैं इनमें से एंजाइम्स निकलती है. ठीक है, ट्रोफोब्लास्ट एंजाइम्स रिलीज करता है, ये एंजाइम्स क्या करेंगी, ये एंडोमेट्रियम सेल्स को डैमेज करेंगी और एंडोमेट्रियम के अंदर एक होल बनाएंगी, मतलब एक बरो बनाएंगी, एक खड्डा बनाएंगी, ताकि वहाँ पर जाकर एम्ब्रियो सेफली रह सके. तो मतलब पहले एम्ब्रियो फंडस के पास अटैच्ड होता है, एम्ब्रियो का अपोजिट एंड जो है ट्रोफोब्लास्ट का, वो रैपिड डिवीजन दिखाता है, वो दो लेयर्स बनाता है, एक आउटर लेयर सिंसिशियो ट्रोफोब्लास्ट और एक इनर लेयर साइटोट्रोफोब्लास्ट. तो आउटर लेयर जो है वो अपने सेल्स को एक्सटेंड करेंगे, वो सेल्स एक्सटेंड होके एम्ब्रियो के एंडोमेट्रियम के अंदर जाएंगे, एंडोमेट्रियम के अंदर जाके वो ऐसे केमिकल रिलीज करेंगे कि एंडोमेट्रियम के सेल्स डैमेज हो जाएं और उधर खाली जगह बने. जब वहाँ पर एक खाली जगह बन जाएगी तो एम्ब्रियो वहाँ पर जाके बैठ जाएगा, मतलब एंडोमेट्रियम के एकदम बीचों बीच. ओके, By the end of the 10th day, the whole embryo is deeply embedded into the endometrium, completing the process of implantation. और finally 10वें दिन के एंड पे क्या दिखाई देगा आपको, कि finally ये embryo endometrium के एकदम बीचों बीच जाके बैठ गया है. Now it is safe over there and it will get whatever nourishment it needs. जैसे हमने देखा सिंसिशियो ट्रोफोब्लास्ट के बारे में कि वो एम्ब्रियो को एंडोमेट्रियम के अंदर पहुंचाते हैं, वैसा ही यहाँ पर क्या दिया गया है साइटोट्रोफोब्लास्ट के बारे में, द इनर लेयर ऑफ सेल्स जो हमारे ट्रोफोब्लास्ट के बाहर के लेयर्स इज सिंसिशियो ट्रोफोब्लास्ट, अंदर के लेयर जो साइटोट्रोफोब्लास्ट है, साइटो मीन्स सेल का पार्ट, इनसाइड द सेल, इट इज स्टिल इनसाइड द एम्ब्रियो, सो द इनर लेयर ऑफ द सेल इज कॉल्ड साइटोट्रोफोब्लास्ट, दैट इज सेल्स विद डिफाइंड मेम्ब्रेन. मतलब समझो ये आपका एम्ब्रियो था, तो यहाँ के ट्रोफोब्लास्ट के जो सेल्स थे, यहाँ पर एम्ब्रियो है या ट्रोफोब्लास्ट है, यहाँ के ट्रोफोब्लास्ट के सेल्स डिवाइड होकर सिंसिशियो ट्रोफोब्लास्ट बना रहे थे, और ये इंटरनल लेयर जो थी दिस वॉज साइटोट्रोफोब्लास्ट, तो ये मेन लेयर के अंदर है, बाउंड्री के अंदर है, इसीलिए इसको बोलते हैं साइटोट्रोफोब्लास्ट, दैट इज द सेल्स आर प्रेजेंट, मतलब दे रिटेन their cell boundaries, they are present inside the boundary of the cell. Okay, so I hope that you understood the entire concept of implantation and blastulation. All right dear students, so I hope that you understood the concept of embryonic development. We will cover the remaining part of the embryonic development, that is gastrulation, in our next session. If you have understood all the concepts about today's session that we mentioned in today's session, then do not forget to like our videos. If you have any query regarding this session or any particular previous session, then please feel free to comment your doubts in our comment section. If you like the videos, then do not forget to share it with your friends. And if you haven't subscribed to our channel yet, then please subscribe to it. Thank you. Stay tuned. See you soon.